आईएनएस विक्रांत का डिजाइन एंड स्ट्रक्चर काफी इंप्रेसिव है। इसका फ्लाइट डेक जो एक फुटपाथ से भी ज्यादा बड़ा है। इस फ्लाइट डेक पर 30 एयरक्राफ्ट आसानी से खड़े रह सकते हैं। यहीं से ही फाइटर जेट टेक ऑफ एंड लैंड करते हैं। विक्रांत का फ्लाइट डेक स्काई जंप रैंप को यूज करता है ताकि एयरक्राफ्ट शॉर्ट डिस्टेंस के साथ टेक ऑफ कर सके। फाइटर जेट सबसे पहले फुल पावर से अपने इंजन को स्टार्ट करता है एंड जबरदस्त फोर्स लगाते हुए पूरी पावर के साथ डेक पर रन करते हुए उड़ान भरते हैं। आईएनएस विक्रांत का अपना खुद का एक जबरदस्त एयर डिफेंस सिस्टम है। इस शिप के चारों साइड में AK-630 रोटरी गन लगे रहते हैं जिसमें 6 बैरल होती हैं।